ये है एक सेटिस्फाइंग कुकिंग वीडियो जिसे यूट्यूब वाले भैया बहुत ही यूनिक स्टाइल और सेटिस्फाइंग वे में बनाते हैं। तो आज मैं भी व्यूज के लिए इस नॉर्मल सी मैगी के पैकेट को एक अलग स्टाइल में बनाने वाला हूँ, जिसके लिए सबसे पहले मैंने एक सेटअप बना लिया जिसमें है एक कैमरा, एक टेबल, एक इंडक्शन और एक सस्ता मास्टर शेफ। तो सबसे पहले मैंने इसको खोलने के शॉट्स लिए, फिर इसके अंदर से मैगी निकालने के और अब इसके टुकड़े टुकड़े करने के कुछ शॉट, और उसके बाद मैगी के थोड़े और टुकड़े करके उसे पानी में डाल दिया एंड फिर मसाले को फाड़ कर सारा मसाला मैगी के अंदर डाला और इसको पकने के लिए छोड़ दिया और पूरे 2 मिनट का वेट करने के बाद तैयार है हमारी स्पेशल मैगी। और अब देखते हैं ये कैसे बनी।